शॉर्ट्स वीडियोस वायरल करने के 5 बेहतरीन टिप्स। पहला टिप्स गाइस कि आपकी जो वीडियो की रेशियो है 9:6 या 1:1 होनी चाहिए। देन आपकी जो वीडियो की लेंथ है वो 20 से लेकर 30 सेकंड तक होनी चाहिए, जिससे आपकी ऑडियंस रिटेंशन बढ़ सकती है। सेकंड टिप्स गाइस कि आप जो टाइटल यूज कीजिएगा उस टाइटल में आपको हैशटैग शॉर्ट्स देनी है। शॉर्ट्स आपकी यहाँ पे स्मॉल में होगी। थर्ड टिप्स गाइस कि आप डिस्क्रिप्शन में हैशटैग शॉर्ट्स, हैशटैग यूट्यूब शॉर्ट, हैशटैग वायरल शॉर्ट आपको ये हैशटैग यूज करनी है। फोर्थ टिप्स है गाइस कि आप टैग में भी आपको हैशटैग शॉर्ट्स, हैशटैग यूट्यूब शॉर्ट, हैशटैग शॉर्ट्स वायरल, ये सब अभी आपको यूज करनी होगी। अगर आप ये टिप्स को फॉलो कर रहे हो तो आपकी शॉर्ट्स वीडियोस वायरल होने के चांसेस बढ़ सकती है। वीडियो अच्छी है तो वीडियोस को लाइक जरूर कीजिए।